मैं हूँ अभी जंग फॉल्स पे और ये आप पीछे देख रहे होंगे, ये पूरी फॉल्स आ रही हैं। मैं क्लियर करता हूँ, ये देखिए, और यहाँ पर पूरा पानी आ रहा है फॉल्स का। स्क्रीन पे भी काफ़ी पानी आ चुका है। ये तवांग की फॉल्स हैं। अगर आप लोग तवांग आ रहे हैं तो यहाँ विजिट करना ना भूलें। ये देखिए, ये है जंग फॉल्स। व्हाट अ प्लेस, व्हाट अ प्लेस। आप लोग देख सकते होंगे ये पीछे से मेरे पानी आता हुआ। अब मैं आप लोगों को बैक कैमरे से यहाँ का व्यू दिखाता हूँ। बहुत ही औसम जगह है गाइस, प्लीज मत मिस करिएगा। जंग फॉल्स, JUNG, जंग फॉल्स, तवांग में। हर ऑफबीट ट्रैवलर के लिए ये जगह पैराडाइज साबित हो सकती है। यहाँ पर बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, बहुत कम लोग हैं। आप आइए, सेक्लूडेड, आराम से एंजॉय करिए। और फॉरेस्ट की बहुत प्यारी सी आवाज़ आ रही है पीछे। और ऑफ कोर्स ये फॉल्स हैं। ये यहाँ पर जगह जगहों पर ऐसा बना रखा है, ये बुद्धिस्ट लोग बनाते हैं और ये बैलेंस की निशानी होती है। ये दोस्तों देखिए, एक जंगल की प्रजाति। दोस्तों ये देखिए, एक प्यारा सा गोल्डन रिट्रीवर मिला है हम लोगों को। ये यहाँ फॉल्स पे, ये देखिए, मजे करने आया है। सो एक्साइटेड, सो एक्साइटेड।